told you that I'm driving the rickshaw at present. I am the retired head cashier from State Bank of India, and I'm ex-serviceman from the Corps of Signal. मेरी इंग्लिश बोलने का बड़ा शौक है मुझे. What's king and what is emperor? We have read many story about the king. मेरे 600 रुपए डेली बन जाते हैं. महीने का तकरीबन 17 to 18 हज़ार रुपया कमा लें. 18 हज़ार रुपया कमा लेंदा हाँ. जबकि 23,500 मेरी बैंक तो भी पेंशन है. तमिल भी बोल के दिखाओ. இப்படி இருக்கிறீங்க, நல்லா இருக்கிறீங்க. எங்கே ஒக்கர் டீ குடிச்சில்ல குடிக்கிறியா? நீ சாப்பிட்டு சாப்பிட்டா இல்லை சாப்பிட்டியா? உங்கள் வண்டி பார்த்தா நீ எங்கே போயாச்சா? பஜார் போயாச்சா? என்ன வேண்டுமா? அந்த பூட் வேண்டுமா? உனக்கு பேர் இருந்தா நீங்களா வீட்டிங்கள நீ என்ன சொல்லச்சு? அந்த வேல் சரி தெரியல சுவாமி. ਜੇਕਰ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੋਲਣੀ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਲਿਖਣੀਆਂ ਵੀ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ? ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਲਿਖਣੀਆਂ ਤੇ ਪੜ੍ਹਨੀਆਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਸਿਰਫ ਮੈਂ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਹਾਂ. ਇੰਗਲਿਸ਼? ਇੰਗਲਿਸ਼ ਵੀ ਮੈਂ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਹਾਂ, ਬੜੀ ਫਸਟ ਕਲਾਸ. ਅੱਛਾ, ਸਾਰੀਆਂ ਮਤਲਬ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਹੋਗੇ ਪਰ ਲਿਖਣੀਆਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਆਂ? ਲਿਖਣੀਆਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਮੈਨੂੰ. ਕਰੋੜ ਡੇਢ ਕਰੋੜ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ ਵੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਪੈਨਸ਼ਨ ਵੀ ਬੈਂਕ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਆਰਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਰਿਟਾਇਰਡ ਨੇਗੇ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹ ਟਿੱਕੇ ਨਹੀਂ ਬੈਠਦੇ ਤੇ ਆਪਣੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਈ ਰਿਕਸ਼ਾ ਚਲਾਉਂਦੇ ਨੇਗੇ. ਤੇ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ, ਪਰਿਵਾਰ ਵਾਲੇ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਵੀ ਕਿਉਂ ਈ ਰਿਕਸ਼ਾ ਚਲਾਉਂਦੇ ਹੋਗੇ ਤੁਸੀਂ? ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਬੈਠੋ ਤੇ ਉਮਰ ਬਹੁਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਬੋਲੀ ਹੌਲੀ ਬਾਬਾ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀਰਪਾਲ ਸ਼ੇਰਗਿੱਲ. ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਬੋਲਣ ਦਾ ਕਰੇਜ਼ ਬਹੁਤ ਹੈ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਆਈਲੈਟਸ ਕਰਕੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਜਾਣ ਦਾ ਕਰੇਜ਼ ਵੀ ਬਹੁਤ ਹੈ, ਪਰ ਬਹੁਤੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਨਾ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਬੋਲਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਕਤ ਬਹੁਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ. ਪਰ ਇੱਕ ਅਜਿਹੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਅਤੇ ਇੱਕ ਅਜਿਹੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਵਾਵਾਂਗੇ ਅੱਜ ਜੋ ਕਿ ਫਰਾਟੇਦਾਰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਆਈਲੈਟਸ ਦੀਆਂ ਮੈਡਮਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਸ ਬਾਬੇ ਦੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਅੱਗੇ ਫਿੱਕੀਆਂ ਪੈ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਬਾਬੇ ਦੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਅੱਗੇ ਫਿੱਕੀ ਪੈ ਜਾਏਗੀ. ਅਤੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਦੱਸਦਾਂ ਕਿ ਬਾਬਾ ਸਿਰਫ ਕੱਲਾ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦਾ ਮਾਸਟਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸਗੋਂ ਹੋਰ ਵੀ 5-7 ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਜਵਾਨੀ ਰੱਟੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ. ਅਤੇ ਪਟਿਆਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬਾਬਾ ਈ ਰਿਕਸ਼ਾ ਚਲਾਉਂਦੇ ਨੇ. ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਜਸ਼ਪਾਲ ਸਿੰਘ ਨੇ, ਇਹ ਜੋ ਪਟਿਆਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਈ ਰਿਕਸ਼ਾ ਚਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਫਰਾਟੇਦਾਰ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਬੋਲਦੇ ਨੇ. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਬਾਬਾ ਜੀ. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਬੇਟੇ. ਆਪਣੀ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਦਿਓ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਇੱਕ ਦੋ ਹੋਰ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ. Introduction key, already I told you that I'm driving the rickshaw at present. I am the retired head cashier from State Bank of India, and I'm ex-serviceman from the Corps of Signal. Meri English bolne ka bada shauk hai mujhe. What's king and what is emperor? We have read many story about the king. A king has much money, he has a large kingdom. He has many servants for his comfortable. He has good horse and elephant for the enjoyment. He can put the clothes with jewel, get rich food. But no other king in all the world made such a great, wonderful change in his country as did Ashoka. After the war of the Kalinga, he took the decision that now I will rule on the heart of the people with great love, not with the arms. Because the man life is top of the creation from the God, which is life with the help of the soul. The soul is a little part of the God. God is that supreme power that is known by the unspoken language. Because the easiest and the best way to solve the problem of the life, that we should take the name of the God. Lord Krishna says, ever you think, why did you came in the world? What is your duty? Have you performed or not? If not, then why? Means you are wasting the time. You are cheating to yourself. Then we should keep in our mind, the God will must give us the punishment. ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੌਣ ਕੌਣ ਹੈ? ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਜਵਾਈ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਹੈ, ਨੂੰਹ ਹੈ, ਇੱਕ ਮੇਰਾ ਪੋਤਾ ਹੈ. ਤੇ ਇਹ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਜਾਂ ਫਿਰ ਹੋਰ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਸਿੱਖਣ ਦਾ ਸਬੱਬ ਕਿਵੇਂ ਬਣਿਆ? ਸਬੱਬ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਰਹੇ ਬਸ ਉੱਥੇ ਉੱਥੇ ਸਿੱਖਦੇ ਰਹੇ. ਸ਼ੌਕ ਸੀ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਸਿੱਖਣ ਦਾ. ਹੁਣ ਕਿਧਰੇ ਜਾਈਏ ਤਾਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਈਜ਼ਲੀ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੋਲਵ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ. ਉੱਥੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਉੱਥੇ ਦੀ ਭਾਸ਼ਾ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਸੁਣਦੇ ਇੱਥੇ ਦਾ ਹੀ ਹੋਏਗਾ. ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨ ਦਾ ਕੋਈ ਅੰਦਰੋਂ ਜਜ਼ਬਾ ਉੱਠਦਾ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਆਰਾਮ ਨਾਲ. ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਇਹ ਬਜ਼ੁਰਗ ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀ ਗੁਰਸਿੱਖ ਨੇਗੇ ਅਤੇ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਇਹ ਬੋਲ ਲੈਂਦੇ ਨੇ. ਬਾਬਾ ਜੀ, ਕਿਹੜੀਆਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਹੋਰ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਬੋਲ ਕੇ ਦਿਖਾਓ? ਤਾਮਿਲ, ਮਰਾਠੀ, ਉਰਦੂ, ਫਾਰਸੀ, ਇੰਗਲਿਸ਼, ਸੰਸਕ੍ਰਿਤ. ਬੋਲ ਕੇ ਦਿਖਾਓ ਭੋਜਪੁਰੀ. ਭੋਜਪੁਰੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ? ਹਾਂ, ਭੋਜਪੁਰੀ. ਭੋਜਪੁਰੀ ਬੋਲ ਕੇ ਦਿਖਾਓ. ਆਵਾ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਕਾ ਹਾਲ ਬਾਰ ਉਠਿਆ ਉਠਿਆ ਖਾਈ ਲੈ ਲੈ, ਰਿਹਾੜੀ ਲਗਲ ਬਾ, ਬਾਲ ਬਚਵਾ ਕਸ਼ਨ ਹੋ ਗਰੂਆ, ਠੀਕ ਬਾ, ਖੇਤੀ ਬਾੜੀ ਕਿਸੇ ਚੱਲੇ ਲਹੋ ਤੁਹਾਰ.
बाबा जी ने भोजपुरी बोली है ते इत्थे कुछ बिहार तो जो करिंदे नेंगे इत्थे ही वो रेड़ी लगाउंदे नेंगे ते उन्हां तों पुछदे आं कि बाबा जी ने बिल्कुल सही भोजपुरी बोली है जां नहीं। ये बिहार के रहने वाले हमारे साथ कुछ रेड़ी वाले भैया हैं, उनसे पूछते हैं कि जो बाबा ने इंग्लिश बोले भोजपुरी बोली थी तो वो बिल्कुल सही थी? भोजपुरी बिल्कुल सही बोले जी, बिल्कुल सही भोजपुरी बोले वो। कुछ ऐसा तो नहीं था कि कुछ गलत बोल गए? ना ना ना, बिल्कुल सही बोला भोजपुरी। आपको तो भोजपुरी आती होगी अच्छे तरीके से, तो फिर आपने समझा तो सही सुना था ना? बिल्कुल सही सुना जी, भोजपुरी बिल्कुल सही बोला, कोई गलत नहीं बोला भोजपुरी। तुसी देख सकते हो कि इन्होंने भी देखा कि बहुत चंगे तरीके नाल ते सही तरीके नाल उन्होंने भोजपुरी बोली है। बाबा जी तुसी अपनी पढ़ाई कदों की है ते कित्थों की हैगी ये भी दसो। एक्चुअल 1957 तक आर्या हाई स्कूल पटियाला दे विच मैं 7वीं तक पास करी है। 7वीं तो बाद फिर मैं स्कूल नहीं गया, 8वीं में मैं प्राइवेट की है 1960 विच। उस तो बाद फिर मैट्रिक की तैयारी करता रहा, 1962 भी तैयारी हो गई, लेकिन अचानक मैं फिर मिलिट्री भर्ती होकर चला गया, मेरी मैट्रिक रह गई। आके फिर उस तो बाद मैं बैंक के नौकरी मिली है, नौकरी तो बाद फिर मैं 10वीं का इम्तिहान क्लीयर किया, उस तो बाद फिर सबॉर्डिनेट टेस्ट क्लीयर करने तो बाद मैं कैशियर बन गया। कैशियर तो बाद पटियाले आया मैं चौक फूड ब्रांच, इतने 88 फिर मैं हैड कैशियर का प्रमोशन मिल गया। VRS 2001 के फिर मेरी रिटायरमेंट हो गई। तो जेकर आप गल कर लिए ई रिक्शा चलाने पटियाले दे विच, ते फिर इदा नहीं लगता है भी मैं तो काफ़ी बड़िया पोस्टा ते रह के आया तो हूँ ई रिक्शा चलाना? कम कोई छोटा नहीं हुंदा बेटे, कम कोई छोटा नहीं हुंदा। उन्हें कहना है कि मेहनत जरूर करनी है कि किरत करो नाम जपो तो बंड के छको, एक किरत है, किरत किसी किस्म की भी कर लो, सेवा भावना नाल कर रहे हाँ, कोई किसी किसी का लालच या लाभ वाली गल नहीं है, सेवा भावना है। किन्ने तो किन्ने समय तक तुसी जिहड़ा दिन दे विच ई रिक्शा चला? मैं सवेरे 8 बजे तो लैके शाम 6 बजे तक चलाता हूँ। अच्छा, पूरा दिन मतलब सारा दिन ई रिक्शा चलाने होंगे? मेरे 600 रुपये डेली बन जाते हैं। महीने का तकरीबन 17 से 18 हज़ार रुपया कमा लें? 18 हज़ार रुपया कमा लेंदा हाँ, जबकि 23 हज़ार मेरी बैंक तो भी पेंशन है। मतलब पेंशन आती है फिर भी बैठना नहीं है घर तो काम करते हो? नहीं, मैं वेला लेना बिल्कुल पसंद नहीं है, कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए इंसान ने, वड्याई है, क्योंकि जी परिश्रम है यही मनुख का एक बड़ा जेवर है, गहना है। तुसी देख लो कि अपने लोग होंगे है जेडे जिन्हों को थोड़े बहुत पैसे आ जाए तो कह देंगे ने ऐश की जिंदगी जिवेंगे, हूँ तो पेंशनर हो गए आगे पेंशन लवेंगे मौजा नाल जिंदगी जिवेंगे, पर इस बुजुर्ग तो जरूर उन्होंने कुछ सीखना चाहिए, उन्होंने नौजवानों को कुछ सीखना चाहिए जो मेहनत तो टलते हैं। बाबा जी उन्होंने नौजवानों को कहना चाहोगे? अज के अपने नौजवान मेहनत तो बहुत टलते हैं, मेहनत करके कोई भी राजी नहीं है, क्योंकि मेहनत ही एक ऐसा जेवर है जिस नाल जिंदगी जिंदगी दी ऊंचाइयों तक बंदा जा सकता है। वो कहता ही बिकेम ए ग्रेट मैन बाय द डेंट ऑफ हार्ड वर्क। हार्ड वर्क जिहड़ा है एक कामयाबी की चाबी है। तो जेकर आप गल कर लिए परिवारिक मैंबर, फिर परिवारिक मैंबरों नू भी किसी शौक हैगा तुहाडे वांगू भाषावां सीखण दा कि तुहानू ही है कल्ला? नहीं, सिर्फ मैनू ही ऐसा शौक। तो हुण तुसीं दस्सिया भी तुहानू उर्दू भी आउंदी हैगी ते होर भी कई भाषावां आउंदियां ने, वो बोल के दिखाओ। हाँ सर, यश पाल यहाँ सब खरीत आप सब खरीत अल्लाह से नेक दर नेक चाहता हूँ। बिगर हुआ लिया खत आपका मिला हलास से अगवाई हुई यंगा साहब को गाड़ी से रवाना कर लिया। केड़ी भाषा बोली है ते की बोले? उर्दू। खत तुहाडा मिला हालात पता लगे सब खरीत है, इतने सब खरीत है, बेनती है कि यंगा साहब अपना भैन जी ने गड्डी से रवाना कर दिता गया है। तमिल भी बोल के दिखाओ। इपड़ी इरकरिंग है नला इरकरिंग है यंगा वो करती कुट चिल्ले कुट गिरिया नी साफ साफ रहा इला साफ क्या उंगा मंडी बरदा नहीं यंगा बोया चा बाजार बोया चा यन मैंडवा दा बूट मैंडवा उनके पेर अंदा निंगला बीट इंगला है नी यन्ने सो लचन दा वैल सरी तेरी ले स्वामी। ते जेकर मैं गल करा तो उन्हों बोलनी बहुत सोहनी आउंदिया ने, ये भाषावां ते फिर लिखनिया भी आउंदिया ने? नहीं, मैनू लिखनिया ते पढ़निया नहीं आउंदिया, सिर्फ मैं बोल सकता हाँ। इंग्लिश? इंग्लिश भी मैं बोल सकता हाँ बड़ी फर्स्ट क्लास। सारियां मतलब भाषावां बोल सकदे होगे पर लिखणियां नहीं आउंदियां? लिखणियां नहीं आउंदियां मैनूं। पर फिर भी बहुत तुहाडी मेहनत नूं जां फिर तुहाडा जो दिमाग दी मेंटैलिटी हैगी उसकी दाद देनी बनदी हैगी कि तुसीं अज दे समें दे विच वी टिक्के नहीं बैठदे, हालांकि तुहाडी पेंशन आउंदी हैगी ते तुसीं बहुत चंगे तरीके नाल आराम नाल बैठ के अपनी जिंदगी जिउ सकदे हो। हाँ, पेंशन भी आउंदी है, किराया भी आउंदा, मेरे कोल लगभग 1.25 करोड़ दी प्रॉपर्टी है, किराया ही मेरा 15-17 हज़ार रुपये महीना आउंदा है, 23 हज़ार मेरी पेंशन भी है, 18-17 हज़ार रुपया मैं रिक्शे च भी कमा लैंदा हाँ।
बाबा लोड़बंद नहीं है, बाबा जसपाल सिंह नू पैसे की कोई लोड़ नहीं है भी पैसे पक्षों बंदा तंग हो के ई रिक्शा चलाऊंदेगा, अजिही कोई गल नहीं हैगी। करोड़ डेढ़ करोड़ की प्रॉपर्टी भी हैगी है, पेंशन भी बैंक के विचों आउंदी है, तो आर्मी के विचों रिटायर्ड ने गे, तो फिर भी वह टिके नहीं बैठते, तो अपनी मेहनत करते हैं, तो ई रिक्शा चलाते ने गे। तो जेकर गल कर लिए परिवार वाले नहीं कहते हैं भी क्यों ई रिक्शा चलाने होंगे, तुम आराम बैठो तो उम्र बहुत होगी है। नहीं, परिवार वाले कई बार कहते हैं कि पापा तुसी इतने एज हो गए हो छोड़ो परे, मैं कहना नहीं, मैं वेला नहीं बैठ सकता, जब तक जीता हाँ मैं सेवा भावना के बीच मस्त हाँ, और बहुत सारिया दवाइया बूटिया का भी मैं पता जिहड़ा फ्री मैं लोगों को बना के दे देना। उम्र कितनी है बाबा जी? लगभग 80 साल की उम्र है। 80 साल की? फिर 80 साल की उम्र चा बजुर्गों को बहुत दिक्कत आने लग जाए ने, गोडे दुखते ने गे, होर बहुत दिक्कत आदियां ने, इदा की कोई दिक्कत नहीं? मेरे शरीर किसी किस्म का कोई रोग नहीं है, मेरा शरीर इस तरह जिम्मे 40 साल का बंदा होंगे, पाँच सत्त किलोमीटर 10 किलोमीटर दौड़ना पवे मैं दौड़ सकता हाँ, दिन च सारा दिन अगर तसला चकना पवे तो मैं चक सकता हाँ। जेकर मैं गल करा कि सिर्फ कला एक ई रिक्शा थोड़े को कोई होर भी है? दो रिक्शे मेरे को, एक मैं ड्राइवर रखा हुआ, वो 350 रुपया रोज़ मैं किराया दिता, 500-600 रुपया, 600 रुपया रोज़ मैं डेली इन्हों तू ट्रेड फेयर मेले वाले तो ला, पटियाला ट्रेड फेयर मेले वाले तो मैं ला रहा, 600 रुपया डेली। तो फिर इदा नहीं कद हों भी क्यों इदा भज दौड़ की जिंदगी आराम नाल बैठ के जिंदगी जी? नहीं, आराम है हराम, गली मोहल्ले में पहुँचा दो यही हमारा पैगाम। मतलब दिमाग से आइडिया ही किमें आया भी ई रिक्शा ही चलाना है? मेरे फादर भी पहले टांगा चलाते, पहले भी मैं रिक्शा चला रहा, वो बस साइकोलॉजी, असी ट्रांसपोर्टर ही हाँ साड़ी मानसिक इच्छा है कि हाँ इस लाइन के लोगों की सेवा करिए। तो जेकर कोई इंग्लिश सीखना चाहे थोड़े तो कोई आस गवांड बच्चा कोई उन्हें फिर सिखा दें? हाँ, पढ़ाता मैं अपनी कोठी के बिठा के, बच्चे आते हैं मेरे को इंग्लिश सीखते हैं। तुसी देख लो कि बजुर्ग ने गे तो प्रॉपर्टी भी बहुत हैगी, पैसे भी बहुत ने गे, किसी चीज़ की कोई दिक्कत नहीं हैगी, पर फिर भी ई रिक्शा चलाते हैं, तो इन्नी फराटेदार इंग्लिश के नाल नाल होर बहुत भाषावान बोल लेंगे ने गे। तो अजय होर वीडियोज़ के लिए तुम जुड़े रहो बॉली हॉली बाबा के नाल।